पिंपल्स या एक्नी इंसानी स्किन पर सबिशियस ग्लैंड की ब्लॉकेज और इन्फेक्शन से बनने वाले रेडिश दाने होते हैं जिनमें फर्स्ट या ब्लड होता है पिंपल्स अडर्स में खास तौर पर 13 से 25 साल तक की उम्र में बहुत परेशानी और कोफत का बास बनते हैं खास तौर पर लड़कियां इससे बहुत परेशान होती हैं आज आपको बताते हैं कि पिंपल्स हमारी जल्द पर क्यों बनते हैं और उनका हल क्या है स्पिशियस ग्लैंड जिल्द के अंदरूनी साइड पर मौजूद होते हैं और ऑयली सब्सटेंस क्रिएट करते हैं जिसको सेबम कहते हैं सेबम हेयर पोर्स के रास्ते से निकलकर स्किन को लुब्रिकेट करता है और डेड सेल्स को भी निकालता है सेबम स्किन को रफ एंड ड्राई होने से बचाता है इंसानी जिसम में हार्मोनल चेंजेस या जेनेटिक चेंज की वजह से बाज़ा डेड स्किन सेल्स और सीबम की प्रोडक्शन मुतासर होती है तो सीबम ज़्यादा क्रिएट होने लगता है डेड स्किन सेल्स की ब्लॉकेज की वजह से स्किन के अंदर इकट्ठा होने लगता है जिससे इस जगह पर बैक्टेरियल इन्फेक्शन शुरू हो जाती है जो कि पस की सूरत में स्किन पर नजर आती है जिसे हम पिम्पल्स कहते हैं हाँ अलबत्तः पिम्पल्स की मुख्तलिफ कैटगरीज हैं यहाँ हम आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं अब बात करते हैं कि पिंपल्स ज़्यादातर टीन में ही क्यों होते हैं टीनज में एक्नी की तीन कॉमन वजूहत हैं नंबर एक जेनेटिक चेंज नंबर दो हार्मोनल चेंज नंबर तीन अनहेल्दी डाइट जेनेटिक चेंज एज के साथ होती है मगर हार्मोनल चेंजेस टीन एजेस या अडर्ट्स में इनके अनहेल्दी एक्टिविटी की वजह से आती है हार्मोनल चेंजेस की वजह से पिंपल्स होते हैं ख़ासतौर पर गर्ल्स में पीरियड्स के दौरान और बॉयज़ में नौजवानी अरसे में अनहेल्दी एक्टिविटी की वजह से हार्मोनल ग्रोथ मुतासर होती है तो ये मसाइल आते हैं इसके अलावा ज़्यादा गर्म और अनहेल्दी डाइट से भी फेस स्किन और बॉडी स्किन पर मुख्तफ किस्म के दाने निकलते रहते हैं अब आपको बताते हैं कि एक्ने या पिंपल से बचने का क्या तरीका है एक्ने की दवाई दो किस्म की होती है एक आपके डेड स्किन सेल्स को ख़त्म करती है ताकि सेबम के ब्लॉकेज ना हो दूसरी सेबम की प्रोडक्शन कम कर देती है मगर इसका आसान हल ये है कि आपको मीठी और तली हुई गज़ाओं को गुड बाय कहना है बिस्किट क्रीम चॉकलेट शुगर और तमाम किस्म की मीठी गज़ाएँ खाना छोड़ दें तो आपको दिनों में ही एक्नी ख़त्म होती नजर आएगी मजीद इसी तरह की अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए